परिणाम। आइए जानते हैं जल नीति की बेनिफिट। इसको प्रत्येक दिन अभ्यास करने से आपको जितने भी सैनिटरी या माइग्रेन से प्रॉब्लम है, हेडेक के प्रॉब्लम है, तो ये दूर करता है। इट कैन क्लियर आइज डक्ट एंड इम्प्रूव विज़न। ये अपर रिस्पिरेटरी सिस्टम में जो भी प्रॉब्लम है, सोर थ्रोट है, वो उसके लिए भी काफ़ी अच्छा है। ये जुकाम हो गया या फिर नोज़ के अंदर कुछ खरासा जैसा हो, उसका भी बेनिफिट है। रोजाना अभ्यास करने से आपके बलगम, खांसी, गंदगी इसको दूर करेगा। यह गले में खराश, टॉन्सिल और सूखी खांसी जैसी ऊपरी बीमारी को भी दूर करता है। यह साइनसाइटिस या माइग्रेन के अटैक को कम करने में भी मदद करता है। नासिका मार्ग को साफ करने में, गंध की भावना में सुधार करता है और इस तरह पाचन तंत्र को भी सही करता है। यह तंत्रिका तंत्र और दिमाग को शांत करता है। यह तनाव से दूर करता है। यदि आप इसका अभ्यास करेंगे तो आपको मेडिटेशन में भी सुधार लाएगा। या आइए जानते हैं जल नीति कैसे करेंगे। हाउ टू डू जल नीति। सबसे पहले आप एक जल नीति पॉट लें, जो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। उसमें बहुत ही गर्म पानी नहीं करना है, केवल नॉर्मल वार्म वाटर हो, साल्ट और कभी कभी आप हल्दी भी मिला सकते हैं, बहुत छोटा, और टर्मरिक विथ ऑर्गेनिक। मैं ऑर्गेनिक शब्द इसलिए जोड़ रहा हूँ कि मसालेदार उसमें नहीं यूज़ करना है, और बहुत हल्का सा यूज़ कर सकते हैं इसको। या तो आप नॉर्मल वाटर और साल्ट ही इसका यूज़ करें। उसके बाद आप अपनी स्किन पे चेक कर लें कि ये आप सह सकते हैं कि नहीं सकते हैं, और बहुत ज़्यादा नमक भी नहीं मिलाना है। ये हमारे पास देखिए, ये है जल नीति पॉट। अभी ये शुरुआत में आप इसको पूरे भर के एक नाक से कर सकते हैं, या फिर आधा कर सकते हैं, या जितना हो सके तो अकॉर्डिंग आप दे सकते हैं। और पॉट को आप ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे देख रहे हैं एकदम। यदि लेफ़्ट से ले रहे हैं तो लेफ़्ट से, और राइट से तो राइट से। और सबसे पहले चेक करें कि हमारी कौन सा नोज़ से हम ब्रीदिंग ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं, ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं। तो अभी हमारा लेफ़्ट नोस्ट्रल से सांस ले रहे हैं, तो हम लेफ़्ट नोस्ट्रल में ये जो हमारा पोर्ट है, इसको हम पोर्ट कर देंगे, उसमें अंदर डाल देंगे, इस तरह डाल देंगे। मुंह को थोड़ा सा खुला रख सकते हैं ताकि धीरे से सांस ले पाएँ और सांस को छोड़ पाएँ। तो फिर जब आप यू हैव कॉन्फिडेंस, आपको थोड़ा सा लगे कि हम और अच्छे से कर सकते हैं, तो आप बिना सांस को रोके भी आप कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। धीरे से सांस लीजिए, सांस को छोड़िए मुंह से। अब इसी तरह दूसरे नाक से भी कर सकते हैं। यदि और आपको कुछ जानकारी